तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाएं। दोस्तों, मेरी एयरटेल प्लेलिस्ट और मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप मेरी वीडियोस देख सकते हो। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, जिससे अब मेरे को आप सपोर्ट कीजिए। मेरे को आपको सपोर्ट की ज़रूरत है। तो दोस्तों, आज मैं एक क्विक वीडियो बना रहा हूँ जिसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताने लगा हूँ। तो दोस्तों, ये मेरी पुरानी राइफल है, ये टॉमी मॉल 35 ये .22 कैलिबर में है। तो दोस्तों इसको मैंने काफ़ी देर बाद खोला है। तो इसकी देखिए, ये रिसीवर अलग कर लिया, स्टॉक अलग कर लिया है। और दोस्तों, ये इसके स्क्रूज हैं, बस 3 स्क्रूज निकाल लो तो पूरी गन खुल जाती है, अलग हो जाती है। अब दोस्तों, आप सोच रहे होंगे हमने क्यों निकाला है इसको। दोस्तों, मैंने इसको निकाला है साफ़ करने के लिए और ऑयलिंग करने के लिए। दोस्तों, इतने दिन उसमें इसको नहीं खोला था, देखिए कितनी गंदी हो चुकी है। यहाँ पे ये देखिए, इवन की ये देखिए, ये बहुत गंदी हो चुकी है दोस्तों। ये देखिए, कोई साफ उंगली हो तो मैं आपको दिखाऊँ। ये देखिए, ये पूरी गंदी हो चुकी है। इसको मैं साफ़ करूंगा, इस पर तेल लगाऊंगा, इसकी लुब्रिकेशन करूंगा, जिससे ये ठीक रहती है। अगर आप इसे खोलेंगे नहीं, साफ़ नहीं करेंगे, तो ऐसे इसमें ये बिल्टअप होता जाएगा, जिससे आपकी गन की परफॉर्मेंस ख़राब होगी दोस्तों। तो दोस्तों, आप अपनी गन को खोलिए, साफ़ कीजिए, लुब्रिकेट कीजिए। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको कुछ हेल्प की हो, इस वीडियो ने आपकी कुछ समझ आया हो आपको। आप भी अपनी एयरगन की क्लीनिंग पूरे अच्छे तरीके से करें। तो दोस्तों, प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कीजिएगा। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।